कमीन खोरो, शर्म नहीं आती ये नंगा नाच देखते हुए? पराए मर्दों का ये हिम्मत कैसे हुई देखने की? और हम तो करेंगे कमीनखोरी, और क्यों ना करें मम्मी। हमारे डैडी और भाई साहब अपनी वाइफों को छोड़ के सारा दिन वाईफाई पे क्या क्या देखते हैं हमें नहीं पता। फसल के लिए पेस्टिसाइड लेने शहर जाते हैं, लेकिन लेकर कुछ और आते हैं, या ये कहें कि किसी और की लेकर आते हैं। बुद्धि बहुत तेज है। प्यारी समझ